नमस्कार दोस्तों, मिस्टर टीवी इंडिया के एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज हम सुनेंगे कुछ अनोखी आवाज़ों को जो कि हमारे प्लैनेट्स यानी ग्रहों द्वारा उत्पन्न होती हैं। आज के इस एपिसोड में हम अपने सूर्य के साथ साथ अपनी धरती की आवाज़ को भी सुनेंगे। और अगर आपको इन आवाज़ों को सबसे अच्छे तरीके से सुनना है तो आप इस वीडियो में हेडफोन्स का इस्तेमाल ज़रूर करें, जिससे आपको ये सब आवाज़ें एकदम साफ सुनाई देंगी। पर इससे पहले मैं आपको ये आवाज़ें सुनाऊं, मैं आप सब लोगों का एक डाउट क्लियर करना चाहता हूं, जो कि आप सब लोगों ने एक पुरानी वीडियो में पूछा है, जिसमें मैंने आप लोगों को सोलर फ्लेयर्स की आवाज़ सुनाई थी। और आप लोगों का डाउट था कि अंतरिक्ष में आवाज़ नहीं होती तो यह आवाज़ कैसे रिकॉर्ड की गई थी। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि अंतरिक्ष में आवाज़ें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की फॉर्म में होती हैं, जो कि हमारे लिए सुन पाना संभव नहीं है। पर हमारे पास ऐसे स्पेशल इक्विपमेंट्स हैं जो कि इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को मैकेनिकल वेव्स में चेंज कर देते हैं और हम उन आवाज़ों को सुन सकते हैं। और इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को चलने के लिए कोई माध्यम नहीं चाहिए होता है, जैसा कि हमारी साउंड वेव्स को चाहिए होता है। आशा करता हूँ आपका डाउट कुछ हद तक क्लियर हुआ होगा और आप आज की इस वीडियो को अच्छे से एंजॉय कर सकेंगे। और इस वीडियो के बारे में मैं आपको एक और तथ्य बताना चाहता हूँ कि ये जो आवाज़ें हम सुनने वाले हैं, ये कोई सच में प्लैनेट्स द्वारा निकाली गई आवाज़ें नहीं हैं, बल्कि यह आवाज़ें ग्रहों के चुंबकीय क्षेत्र से रीडिंग के तौर पर ली जाती हैं, जिन्हें ध्वनि तरंगों यानी साउंड वेव्स में कन्वर्ट किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। सूर्य की आवाज़। वीनस ग्रह की आवाज़। धरती की आवाज़। जुपिटर ग्रह की आवाज़। सैटर्न ग्रह की आवाज़। सैटर्न ग्रह की आवाज़ माना जाता है कि इसके रिंग्स में से आती है। तो दोस्तों, यह थी वीडियो हमारे ग्रहों की आवाज़ों के बारे में। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अगली बार ऐसी ही एक और रोमांचक वीडियो लेकर प्रस्तुत होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।